एक दिन जंगल के डांस फ्लोर पे एक कुत्ता ने ऐसा पंच मारा, कैमरा हिल गया और रील वायरल हो गई। जंगल में रहता था एक छोटा सा क्यूट कुत्ता जो हर सुबह म्यूजिक चला के ठुमका लगाता था। एक दिन डांस करते करते उसने जोर से पंच मारा और वो पंच सीधा एक गिरा हुआ फोन पे लग गया। फोन रिकॉर्डिंग पे था और पूरी वीडियो वायरल हो गई। सबने बोला, कुत्ता नहीं, तू तो माइकल जैक्सन है री। अब हर रील में वो बैकग्राउंड में डांस करता मिलता है और कैमरा को एक और पंच दी देता है। फॉलो जंगल जलसा अभी, वरना कल सुबह तुम्हारे फोन में भी ये कुत्ता वायरल हो जाएगा।